कान की बीमारियों में कुछ दवाएं तो मैंने आपको बताई थी ना, 4 बड़ी बड़ी दवाएं जिनमें अमूमन कान की तकलीफ का इलाज रोजमर्रा के तौर पर हो सकता है। याद है किसी को? हैं? नहीं, कान की तकलीफ, दर्द और उसकी कैमोमिला, पल्सटिला और भूल गए हैं। नजले की दवाई एक बताई थी आपको। यूफ्रेजिया क्या करती है? यूफ्रेजिया आंखों को सुर्ख करती है और ज्यादा अलामतें उसकी आंखों पे जाती हैं। उससे मिलती जुलती एक दवा है इनसे पूछ, होम्योपैथ जरा बैठे हुए, इनसे पूछ रहा हूँ, बताएं डॉक्टर साहब, आप बताएं। आपको हिंट दे दिया मैंने, क्या बताया, सुन लिया आपने? तो आपके कान को तकलीफ नहीं है इसका। एलियम सीपा आपको अच्छी तरह बताया था, बार समझाया था खूब कि अगर नजला हो तो अगर आंखों पर पड़े तो यूफ्रेजिया की पहचान है ये, और अगर आंखों पर असर अंदाज बिल्कुल ना हो, ठीक ठाक रहें, लेकिन कान पर पड़े तो उसका एलियम सीपा इलाज है। लेकिन एलियम सीपा छींकों का भी है। एलियम सीपा की छींकों का क्रॉनिक जो है वो मैंने आपको बताया था, क्या बताया था याद है? एल्यूमिना। एलियम सीपा का मौसम भी बताया था आपको मैंने, भूल गए सारी बातें? सवाडिला का मौसम भी बताया था, उसी समय में मैंने आपको एलियम सीपा का मौसम भी बताया था। अब तो औरतें भी फेल हो गई। सवाडिला का मौसम है बहार का, और ये मैंने आपको बातें बताई थी इस ताल्लुक में कि जिनको वो कटार, स्प्रिंग कटार हो जाती है, या क्या कहते हैं जो छींकों की बीमारी होती है, हे फीवर कहते हैं उसको, और अगर वो बहार में हो तो स्प्रिंग कटार भी कहते हैं। ये जो बहार के मौसम का हे फीवर है उसमें 2 नुमाया दवाएं कौन कौन सी हैं? एलियम सीपा नहीं, एलियम सीपा नहीं है, सबाडिला है, और उसका कॉम्बिनेशन लेकेसिस के साथ है। लेकेसिस अक्सर 1000 में एक ही खुराक काफी हो जाती है। ऐसे मैंने केसेस देखे हैं जहां क्रॉनिक उनको था ये है फीवर, किसी चीज से ठीक नहीं हो रहा था, लेकिन होता इसी मौसम में ज्यादा था, बाकी साल में भी होता रहता था, लेकिन ये नुमाया था जिससे वो पीक आ जाती है। तो एलियम सीपा 1000 रात को सोने से पहले लेकेसिस, वो उनको जड़ से उखड़ गई बीमारी, बिल्कुल नॉर्मल जिंदगी शुरू हो गई। और इसका जो एक्यूट है फौरी तौर पर कार्बोवेज, वो क्या है? कार्बोवेज, सबाडिला। कार्बोवेज भी है मेरे घर में नहीं, इसका एक्यूट उस किसी और मायने में होगा, मगर छींकों की बीमारी की बात मैं कर रहा हूँ। हे फीवर पे, हे फीवर में सबाडिला बहार के है फीवर में छींकों में अच्छी मुफीद दवा है। अगर ये फेल हो तो और दवाएं भी काम करती हैं, उनमें एक नेट्रोम्योर भी है, और नेट्रोम्योर एंटीडोटल है लेकेसिस को, इसलिए नेट्रोम्योर का लेकेसिस का नेट्रोम्योर एंटीडोट भी हैं, मगर क्रॉनिक लेकेसिस है इसका हे फीवर का, और ऊंची ताकत में काम करता है। बाज़ दफ़ा मैं छोटी ताकत में देख चुका हूँ, लेकिन ज़्यादा फायदा नहीं देता था। 1000 तक तो मैंने देखा फायदा देता है, हो सकता है ऊपर जाएं तो और भी ज़्यादा फायदा दे। एलियम सीपा इसी किस्म की इलामतें रखता है, मगर खिज़ां के मौसम की दवा है। जब मौसम गर्मियों से सर्दियों में जा रहा हो उस वक्त एलियम सीपा काम करती है, और एलियम सीपा का क्रॉनिक है
کیا ہے یاد مبشر ہیں بھول بلا گیا بالکل ایلومینا بتا دیا. ایلومینا ابھی بتایا تھا ایلومینا 200 یا 1000 یاد رکھیں ان باتوں کو اچھی طرح. جب کوئی مریض آ جائے تو خوشی سمجھ جاتی ہے اس وقت. ایک ہی جیسی بیماریاں سارے بتاتے ہیں. اس وقت چھان بین کرنا کہ کون سی دوا, بے شمار دواؤں میں یہ سب چیزیں پائی جاتی ہیں. اس لیے جب تک دواؤں کو آپ بار بار ذہن نشین کر کے ان کے الگ الگ کونے مقرر نہ کر لیں, ان کو اسٹیک نہ کر لیں, مریض کو دیکھ کر صحیح دوائی دماغ میں نہیں آ سکے گی, پھر افراتفری شروع ہو جاتی ہے. اسی لیے زیادہ رجحان ہو گیا ہومیوپیتھ میں چھٹے کا, 4-5 دواؤں کا.